नमस्कार दर्शकों, मैं ध्रुव अग्रवाल, कक्षा 4 का छात्र। आज आपको पश्चिमी घाट की तरफ अरब महासागर के किनारे बसे भारत के सबसे बड़े नौसैनिक बंदरगाह के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसका नाम है सी बर्ड। इससे पहले कि मैं आपको इस विषय में विगतवार रूप से बताऊं, मैं अपनी अध्यापिका श्री वीरतार्य जी को धन्यवाद कहना चाहूँगा, जिन्होंने मुझे इस विषय पर बोलने का अवसर प्रदान किया। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ, आखिर ये सी बर्ड है क्या। यह एक एशिया का सबसे बड़ा नौसैनिक बंदरगाह बनने जा रहा है। इसे बनाने के लिए सरकार को $3 बिलियन की लागत देनी पड़ रही है और इसे बनाने में काफ़ी ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय दबाव भी है कि इसे ना बनाया जाए, परंतु हमारी सरकार उस पर ध्यान ना देते हुए इसे बनाने की हर संभव प्रयास कर रही है। हमारे रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी के अनुसार यह 2022 तक पूरा हो जाएगा। इसकी पूरी पूरी संभावना है। वे बताते हैं कि फिलहाल तो ये अपने निर्माण के दूसरे चरण पर है और इसे बनाने में कई तरह की तकनीकी एवं पर्यावरण से संबंधित समस्याएं भी आ रही हैं, जिसका हमारे जवान डटकर मुकाबला कर रहे हैं। यह 11,000 एकड़ की ज़मीन पर बनेगा और एक बार जब यह बन जाएगा, तब ये अपने अंदर एक समय पर 42 जहाज़ों को समायोजित कर सकता होगा। जब यह बन जाएगा, तब यह हमारी सीमाओं की रक्षा को मजबूत करेगा, हमारी अर्थव्यवस्था को सुधारेगा एवं भारत के व्यापार को भी बढ़ाएगा। तो मुझे लगता है अब मैंने इसके बारे में आपको काफ़ी बता दिया है। मैं इसी के साथ यह यहीं ख़त्म करता हूँ। आपका ये वीडियो सुनने के लिए धन्यवाद।